औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं किमरान शाह। दोस्तों, आज का नुस्खा जो है ये हर किस्म के बुखार के बारे में, तप दक या खांसी का मौसम जो है, खांसी शुरू हो जाती है तो नाज़रीन, ये सर्दियों के मौसम में नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, तप दक वगैरह या बुखार का मसला जो है ये बहुत ज़्यादा आम हो जाता है। ख़ास तौर पर जो बच्चे होते हैं और या जो बुज़ुर्ग होते हैं, जो बूढ़े होते हैं, इनमें ये मसला बहुत ज़्यादा देखने में आता है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार जो है ये सर्दी की वजह से होता है, सर्दी के मौसम में ज़्यादा होता है। आज का जो नुस्खा है ये सर्दियों के मौसम में जो अमराज पैदा होते हैं। सर्दियों के मौसम में कौन से अमराज पैदा होते हैं? ख़ास तौर पर बच्चों में और बुज़ुर्गों में, और इसके अलावा नौजवानों में भी होते हैं। यानी कि सिर्फ बच्चों या बुज़ुर्गों में होते हैं, नौजवानों में भी ये अमराज पैदा हो जाते हैं। बच्चों और बुज़ुर्ग में जो अमराज पैदा होते हैं उनमें जो है एक तो बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी पैदा होना शुरू हो जाती है। खांसी बार बार आती है, बलगमी खांसी आती है, खुश खांसी जो है ये शदीद हो जाती है। तो बच्चों में जो है नमूनिया का मसला बन जाता है। पसलियाँ जो चलने होते हैं, पसलियाँ जो है ये चलना शुरू कर देती हैं, नमूनिया बन जाता है। तो ये बच्चों में ज़्यादा होता है, बुजुर्गों में भी ये मसला बन जाता है। ये सर्दी के मौसम में सर्दी लगने की वजह से होता है। इसके अलावा जो नौजवान है, नौजवानों में क्या होता है, गले के अमराज पैदा हो जाते हैं, गले में खराश पैदा हो जाती है, गला ख़राब हो जाता है, आवाज़ बैठ जाती है, खुश्क खांसी पैदा हो जाती है, बलगमी खांसी पैदा हो जाती है, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, हाजमे की खराबी वगैरह। तो ये नौजवानों में भी ये मसाइल बन जाते हैं। सर्दी चूँकि आती है जब सर्दी के मौसम में, तो ये मसाइल बन जाते हैं। बुज़ुर्गों में भी बन जाते हैं, नौजवानों में बन जाते हैं और बच्चों में बन जाते हैं। बच्चों में नमोनिया, तपदक, बुखार, खांसी, बुज़ुर्गों में भी ये अमराज होते हैं और नौजवानों में थोड़े से अलग से होते हैं। मतलब कि उनमें गले में खराश पैदा हो जाती है, खुश्क खांसी आने लग जाती है या बलगम वाली खांसी आने लग जाती है, सर में दर्द शुरू हो जाता है, बुखार भी शदीद हो जाता है। तो बच्चों के, बुज़ुर्गों के और नौजवानों के जो सर्दी की वजह से जो बीमारियाँ पैदा होती हैं, सर्दी में जो बीमारियाँ पैदा होती हैं उनके लिए बेहतरीन मुजरब नुस्खा मैं आपको बताऊंगा। इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल से ये नुस्खा आपने बनाकर इस्तेमाल करना है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बलगमी खांसी है, खुश्क खांसी है, गले में खराश पैदा हो गई है या हाजमे की खराबी बन गई है या आवाज़ बैठ गई है, बुखार हो गया है, शदीद बुखार हो गया है, तप दक, नमूनिया का मसला बन गया है, तो ये सारे अमराज जो है इंशाअल्लाह इस एक नुस्खे से जो है ये ठीक हो जाएंगे। सर्दी के मौसम में ये अमराज ज़्यादा पैदा होते हैं, इसलिए अगर आप ये नुस्खा सर्दियों में बनाकर इस्तेमाल करेंगे तो आपको इसका ज़्यादा फ़ायदा होगा। सर्दियों के तमाम अमराज के लिए नुस्खा है। इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से इसके इस्तेमाल से जो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार वगैरह ठीक हो जाएगा। अब वजह ये है कि ये क्यों हो जाती है? क्यों का मतलब ये है कि जब सर्दी आती है, सर्दी में हो जाती है खुश्की, नमी आ जाती है, सर्द हवाएं चलती हैं। जब हम सांस लेते हैं तो सांस के जरिए जो है ये ठंडी हवा जब अंदर जाती है तो अंदर जाकर जो है ये खुश्की पैदा करती है और फिर खुश्क खांसी शुरू हो जाती है, गले के अमराज पैदा हो जाते हैं, गला खुश्क हो जाता है, गला खराब हो जाता है, आवाज़ बैठ जाती है, ठंड लगने की वजह से नमूनिया पैदा हो जाता है, पसलियाँ जो है ये चलने लग जाती है, ठंड लग जाती है, बच्चों में ठंड लग जाती है। तो ये सर्दी की वजह से ही होता है ज़्यादातर मसला। उसके अलावा अगर आप कोई ठंडी चीज़ इस्तेमाल करें तो इसकी वजह से भी ये मसला बन जाता है। तो मैं इसके लिए आपको एक बेहतरीन मुजरब नुस्खा बताने वाला हूँ, मगर इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, हमारा चैनल लाइक शेयर ज़रूर कर दें। हमारे जो नया दोस्त हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें और साथ में बेल आइकन के ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करेंगे तो हर वीडियो बार आपके नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगी। और आपने हमारे चैनल का विजिट भी जरूर करना है। आप हमारे चैनल का विजिट करेंगे, आपको हमारे चैनल पर हर मर्ज की वीडियो मिल जाएगी। बच्चों के अमराज है, जनाना, मर्दाना, पोशीदा अमराज है, हर मर्ज की वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चैनल पर मौजूद है। आपको, आप किसी दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार को, किसी को भी कोई भी मसला, कोई भी बीमारी है, आप हमारे चैनल का विजिट जरूर करें। इंशाल्लाह आपको आपके मतलूबा मर्ज की वीडियो हमारे चैनल पर जरूर मिल जाएगी। तो नाज़रीन, उसकी तरफ चलते हैं। उसके इंतजार नोट कर लें। आपने क्या करना है, दार चीनी लेनी है आपने 1 तोला, दाना इलायची खुर्द 2 तोले, पिपला मोल 4 तोले, तबाशीर नुकरा 8 तोले और मिश्री ये आपने 16 तोले लेना है। अब आपने क्या करना है, तमाम अज्जा को आपने ग्राइंड करना है। ग्राइंड करके बारीक पाउडर बना लेना है, कपड़ छान कर लेना है और आपने इसको अपने पास महफूज कर लेना है। अब आपने क्या करना है, एक आपने गिलास पानी का लेना है। एक गिलास पानी का, ताज़ा पानी हो या नीम गर्म पानी हो, इसमें आपने 4 चम्मच शरबत बनफशा शामिल कर लेना है। 4 चम्मच शरबत बनफशा शामिल करके आपने इसको मिक्स कर लेना है। उसके बाद आपने ये जो सफ़ूफ बनाया, आपने पक्की बनाई है, ये 2 से 4 माशे बालिहाज उम्र, अगर छोटा बच्चा है, इन्फेंट है, उसको आप आधा मासा भी दे सकते हैं। मतलब एक जो बच्चा है, नौजवान बच्चा 10-12 साल को, उसको आप 2 से 4 माशा, नौजवान बुजुर्ग है वो 4 माशा तक जो है ये फाँक लेना है। और ऊपर आपने जो शरबत बनफशे वाला पानी है
یہ آپ نے چسکے بھر کر پی لینا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس کے چند دن کے استعمال سے نزلہ، زکام، کھانسی، بخار، تب تک نمونیا وغیرہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ نسخہ آپ نے صبح، دوپہر، شام، دن میں 3 بار استعمال کرنا ہے۔ چھوٹے بچے کو بھی استعمال کروا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر جو بالکل معصوم بچہ ہے، چھوٹا بچہ ہے، انفینٹ ہے، اس کو آپ نے کیا کرنا، 1 چمچ پانی میں 1 چٹکی یا آدھا ماسا آپ نے مکس کر کے تھوڑا تھوڑا کر کے آپ نے پلا دینا ہے۔ بچوں کو بھی استعمال کروائیں، سردیوں کے موسم میں جو بڑے بزرگ ہیں ان کو بھی استعمال کروائیں۔ جو نوجوان ہیں جو یہ شکایت کرتے ہیں کہ ان کا گلا خراب ہو گیا، گلا بیٹھ گیا ہے، آواز بیٹھ گئی ہے، یا خشک کھانسی ہو گئی ہے، یا بلغم والی کھانسی ہے، نمونیا ہو گیا ہے، سینے میں درد ہے، تو انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے یہ تمام مسائل ٹھیک ہو جائیں گے۔ بہت سے بڑا نسخہ ہے، بنا کر استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ جا چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔